सलाह एक ऐसी चीज है दोस्तों जो हमेशा फ्री में मिलती है। एक पे एक फ्री नहीं, एक पे 10 फ्री। सर्दी, जुकाम, पैर, हाथ, घुटना, दिमाग, सब पे सलाह एक पे एक नहीं, एक पे 10 फ्री। धोबी वाला, ऑफिस वाला, रिक्शा वाला, ऑफिस का स्टाफ, सहकर्मी, सहयोगी, सब मानो कि डॉक्टर हो। भाई कुछ लेते क्यों नहीं? होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, योगा, सब ठीक हो जाएगा। सलाह सलाह सलाह। बात तो हंसी की है दोस्तों, लेकिन साहित्य टाइम्स सही चिकित्सकों द्वारा दिखाएगा सही सलाह। देखते रहिए आपके अपने चैनल साहित्य टाइम्स पर स्वास्थ्य सलाह एवं योग से संयोग। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का साहित्य टाइम्स में। मैं हूं सृष्टि सिंह और आप सभी देख रहे हैं स्वास्थ्य सलाह, जहां हम आपको प्रतिदिन एक से बढ़कर एक नुस्खे सलाह लेकर आते रहते हैं, आपके बीच शेयर करते रहते हैं, जिससे कि आप स्वस्थ रहे, निरोग रहे और ठीक रहे। क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम का एक छोटी सी कोशिश है कि आप सभी जिस प्रोग्राम को देख रहे हैं, इस एपिसोड को देख रहे हैं, वो ठीक रहे, स्वस्थ रहे। क्योंकि कहा जाता है ना, हेल्थ इज वेल्थ। अगर हमारा स्वास्थ्य सही नहीं रहेगा तो हम कोई भी चीज काम नहीं कर पाएंगे। अब वो चाहे खाना बनाना हो, खाना खाना हो, कहीं जाना हो या कोई काम करना हो, अगर हमारा स्वास्थ्य सही नहीं रहेगा, हमारा स्वास्थ्य हमारा साथ नहीं देगा, तो हम कोई भी चीज काम नहीं कर पाएंगे, कोई चीज में हमारा दिल नहीं रहेगा। तो आज जो हम नुस्खा या सलाह लेकर आए हैं आपके बीच, वो है कैल्शियम की कमी के लिए। ये जो कैल्शियम का कमी है, ये सिर्फ ज्यादा उम्र के या बूढ़े लोगों के लिए नहीं है, बल्कि मध्यम वर्ष लोगों के लिए भी है। क्योंकि आजकल आए दिन देखा जाता है कि कैल्शियम की कमी मम्मी को, पापा को, चाचा को, काकी को, हर किसी को होता रहता है। क्योंकि पहले के जमाने के लोग जो रहते थे वो ओरिजिनल ऑर्गेनिक फूड खाते थे, लेकिन आजकल के सब भेजाल खाना रहता है, जिसके वजह से कि हमारे को वो प्रोटीन, वो ओरिजिनल चीज नहीं मिल पाता है, जिसके वजह से हमारे शरीर में कैल्शियम का कमी आ जाता है। और यही कैल्शियम का कमी बाद में देखा जाता है कि हमारे घुटनों का दर्द, कमर का दर्द या जोड़ों का दर्द होता है। तो आज हम यही घरेलू नुस्खा लेकर आए हैं कि जिन लोगों को कैल्शियम का कमी है, वो सभी कैसे घरेलू नुस्खा से ये नुस्खा अपनाकर अपने कैल्शियम को ठीक कर पाए और दर्द से मुक्त भी पाए। तो आइए देखते हैं आज का ये एपिसोड। हड्डियां कड़कड़ाना, जोड़ों में तेज दर्द आवाज आना, तो लगातार 3 दिन से लीजिए, ऐसी फुर्ती आएगी कि नमस्कार। घटते हुए कैल्शियम को पूरा करेगा ये उपाय। दोस्तों, आज के समय में हर व्यक्ति पैसा कमाने के पीछे इतना भाग रहा है कि वो अपने शरीर का ध्यान रखना भूल गया है, जिससे ज्यादा काम करने की वजह से दिन भर हाथ पैर जोड़ों में दर्द, हड्डियां कड़कड़ाना, उसमें टक टक की आवाज आना, पीठ में दर्द, कंधों में दर्द जैसी और भी कई तरह की समस्याएं होती हैं। और ये साफ दिखलाती हैं कि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है। दोस्तों, बहुत से लोग ये सोचते हैं कि उनमें कैल्शियम की कमी नहीं हो सकती, लेकिन हाल फिलहाल की रिसर्च के मुताबिक जहां ये बीमारी बुढ़ापे में होती थी, आज के समय में बच्चे और जवान भी इससे परेशान हैं। क्योंकि ज्यादा समय तक एक ही जगह पर बैठना, उठते बैठते चलते समय घुटनों में या जोड़ों में दर्द होना और लंबे समय तक धूप में न निकलने से न केवल हमारी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, साथ ही साथ कैल्शियम की कमी अधिक होने पर बालों का झड़ना, आंखों और त्वचा संबंधित बीमारियों के साथ साथ शरीर को और भी कई तरह की गंभीर बीमारियां लगने का खतरा होता है। और इसीलिए दोस्तों, आप कभी भी कैल्शियम की कमी को नजरअंदाज मत कीजिए। और इसीलिए आज दोस्तों हम ऐसा उपाय जानेंगे जिससे केवल 3 दिन लेने से आपके शरीर में हड्डियों से जुड़ी समस्याएं खत्म होंगी और एक नई फुर्ती देखने को मिलेगी। और इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए, ताकि आपको नई वीडियोस साथ के साथ मिले। दोस्तों, इस उपाय का प्रयोग दिन में हम 2 बार करेंगे, ताकि इससे मिलने वाला कैल्शियम और मिनरल्स हमारे शरीर को पूरी तरह से लगे और अच्छे से डाइजेस्ट हो। और पहले उपाय को तैयार करने के लिए हम दोस्तों यहाँ पर लेंगे खसखस को। शरीर में दोस्तों कैल्शियम की कमी होने के 2 मुख्य कारण हैं। या तो हम अपनी डाइट में, खाने में कैल्शियम लेते ही नहीं हैं, या फिर अगर हम कैल्शियम लेते हैं तो शरीर को नहीं लगता। और खसखस इस दोनों में फायदेमंद है, क्योंकि खसखस में कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में होता है, साथ ही साथ ये आसानी से डाइजेस्ट होता है, हमारे शरीर को लगता है। और इसी के साथ साथ मांसपेशियों में होने वाली जकड़न और दर्द गायब करने के लिए भी खसखस बहुत फायदेमंद है। ये दोस्तों आपको किसी भी किराने की स्टोर से आसानी से मिल जाएगी, और इंग्लिश में हम दोस्तों इसे पॉपी सीड भी कहते हैं। और इसी के साथ साथ हम यहाँ पर लेंगे सूखे हुए खजूर, यानी कि छुहारे। बहुत सारे लोग दोस्तों कैल्शियम की कमी से शरीर में कमजोरी महसूस करना शुरू कर देते हैं, उनके शरीर में थकावट बहुत पड़ती है, और इसके लिए छुहारे दोस्तों बहुत फायदेमंद है। आपको यहाँ पर क्या करना है कि 2 छुहारे लेने हैं और उन्हें दोस्तों आप चाकू से बिल्कुल बारीक बारीक छोटा काट लीजिए। आप दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए कि छुहारे आपको किस तरह से काटने हैं। और काटने के बाद हम इसे 1 गिलास दूध में, इस तरह से 1 गिलास दूध में इसे मिलाएंगे, और साथ में हम यहाँ पर इसमें एक खसखस को मिलाएंगे।
आपको दोस्तों इसे भी 1 चम्मच के बराबर लेना है। आप 1 चम्मच खसखस इस दूध में डालिए और इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इसके बाद हम दोस्तों इस दूध को 5 से 10 मिनट तक धीमी आंच पर गर्म करके उबाल लेंगे। और मिठास के लिए आप चाहें तो इसमें मिश्री डाल सकते हैं, जिससे ये पीने में भी स्वादिष्ट होगा। लेकिन दोस्तों आप इसमें चीनी ना मिलाइए, आप चाहे तो शहद भी डाल सकते हैं। और दूसरे उपाय के लिए आपको दोस्तों यहाँ पर लीजिए इन बादाम को। बादाम हमारी सेहत के लिए कितने फायदेमंद है ये तो हम सब जानते हैं। कैल्शियम के साथ साथ बादाम में दोस्तों फाइबर, प्रोटीन, मैग्नीशियम, विटामिन, कई तरह के ऐसे मैग्नीज पाए जाते हैं जो दोस्तों हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद है। आप यहाँ पर क्या कीजिए कि इस तरह से 4 से 5 बादाम पानी में भिगोकर रखिए और सुबह इसका सेवन कीजिए। आप चाहे तो इसे पानी के साथ ले सकते हैं या फिर आप इसे दूध के साथ ले सकते हैं। और बादाम का इस्तेमाल आपको दोस्तों छिलका उतार कर करना है। सुबह इसे लेने से दोस्तों शरीर में आपके विटामिन और मिनरल्स की कमी बिल्कुल भी नहीं होगी और दिन भर आपको काम करने की एनर्जी मिलेगी। और दूसरे उपाय का प्रयोग आपको दोस्तों शाम को करना है। अपने ऑफिस का काम करने के बाद आपको दोस्तों 5 से 6 बजे के आसपास शाम को इसे लेना है। आप इसे शाम को हल्का गर्म करके पीजिए और ध्यान रखिए कि 5 से 10 मिनट तक आप इसे अच्छे से उबाल दें, जिससे ये पूरी तरह से तैयार होगा। सुबह आपको बादाम का प्रयोग करना है और शाम को आपको इसे लेना है। इसे लेने से 3 से 4 दिन में ही आप दोस्तों देखेंगे शरीर में कैल्शियम की कमी पूरी होना शुरू होगी और धीरे धीरे शरीर में कैल्शियम बढ़ने लगेगा और किसी भी काम को आप चुस्ती और फुर्ती से कर पाएंगे। और इसके लगातार प्रयोग से हड्डियों में होने वाली कड़कड़ाहट और टकटक की आवाज दूर होगी और आप तंदुरुस्ती वाला जीवन जी पाएंगे। आज की जानकारी बस यहीं तक थी। पसंद आए तो लाइक और दोस्तों में भी शेयर करें। साथ ही आपको आज का हमारे नुस्खा सलाह कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। हम आपके लिए ऐसे एक से बढ़कर एक बहुत ही बढ़िया और अच्छा हम नुस्खा सलाह लेकर आते रहेंगे, जिससे कि आप ठीक रहे, स्वस्थ रहे और निरोग रहे। तब तक के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहे और देखते रहे साहित्य टाइम्स। धन्यवाद। सलाह एक ऐसी चीज है दोस्तों जो हमेशा फ्री में मिलती है। 1 पे 1 फ्री नहीं, 1 पे 10 फ्री। सर्दी, जुकाम, पैर, हाथ, घुटना, दिमाग, सब पे सलाह 1 पे 1 नहीं, 1 पे 10 फ्री। धोबी वाला, ऑफिस वाला, रिक्शा वाला, ऑफिस का स्टाफ, सहकर्मी, सहयोगी, सब मानो कि डॉक्टर हो। भाई कुछ लेते क्यों नहीं? होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, योगा, सब ठीक हो जाएगा। सलाह सलाह सलाह। बात तो हंसी की है दोस्तों, लेकिन साहित्य टाइम्स सही चिकित्सकों द्वारा दिखाएगा सही सलाह। देखते रहिए आपके अपने चैनल साहित्य टाइम्स पर स्वास्थ्य सलाह एवं योग से संयोग।